एक समय की बात है। प्राचीन जंगलों से घिरे एक राज्य में एक राजकुमारी रहती थी जो सबसे अनोखी थी। यह थी स्नो वाइट। उसकी त्वचा ताजी बर्फ जैसी गोरी, होंठ गर्मियों की गुलाबी पंखुड़ियों जैसे लाल। देखो, जंगल कैसे उसकी ओर झुकता है, मानो प्रकृति उसकी दयालुता को नमन कर रही हो। सुनो, वह चिड़ियों, खरगोशों और डरते हिरण के बच्चे के साथ अपना गीत बांटती है। परंतु ऊंचे उसके एकांत टावर में एक और स्नो वाइट के आनंद को देख रहा था, दुष्ट रानी। दिन प्रतिदिन वह अपने जादुई आईने से वही भयानक प्रश्न पूछती, और आज आईने का उत्तर एक खंजर की तरह चुभा। स्नो वाइट की सुंदरता अब उससे आगे निकल चुकी थी। देखो, रानी की उंगलियां अपने सुनहरे मुकुट को कैसे नोचती हैं। उसकी आंखों में दुष्टता की छाया। रानी का आदेश स्पष्ट था, लड़की का दिल लेकर आओ। पर जब शिकारी ने स्नो वाइट की भरोसेमंद आंखों में देखा, उसका अपना दिल डगमगा गया। जल्दबाजी में उसने उसे जंगल की गहराइयों की ओर इशारा किया, सुरक्षा की ओर, भाग्य की ओर। स्नो वाइट झाड़ियों में भागती है, शिकारी अपराध बोध में घुटने टेकता है। थकी और भटकी हुई स्नो वाइट को एक ऐसी झोपड़ी मिली जो इतनी छोटी और अस्त व्यस्त थी कि वह केवल, पर नहीं, उसके मालिक कहाँ थे? शायद उन्हें बुरा न लगे अगर वह थोड़ी देर आराम कर ले। वह चूल्हे की राख साफ करती है, फटी चादर सिलती है और सबसे छोटे बिस्तर में सो जाती है। रानी का जादू बहुत शक्तिशाली था। एक मासूम फेरी वाले का भेष धरकर उसने जहरीला सेब स्नो वाइट के हाथ में थमाया। तुम्हारे लिए प्यारी बच्ची, उसकी मुस्कान कहती प्रतीत होती थी। एक कौर, बस इतना ही काफी था। देखो, सेब कैसे स्नो वाइट के निस्तेज हाथ से गिरता है। चिड़ियाओं चेतावनी देती हैं, पर बहुत देर हो चुकी। बौनों के कुल्हाड़े चमकते हैं, वे चीखती रानी को एक टूटी चट्टान की ओर खदेड़ते हैं। सालों तक बौनों ने पहरा दिया। एक दिन वह राजकुमार आया जिसने इस सोई हुई सुंदरता के बारे में सुना था। उसके होंठों ने उसके हाथ को छुआ, और देखो, उसके गालों में कैसे रौनक लौटती है। उसकी पलकें फड़फड़ाती हैं, तितलियों के पंखों की तरह। और इस तरह राज्य अपने लंबे दुख से जागा। बौनों की झोपड़ी हमेशा खुली रहती, उसका चूल्हा हंसी से गर्म, और रानी, उसका आईना, अब केवल वही सच दिखाता था जिसका वह हकदार थी, कुछ भी नहीं। और हे दोस्तों, यही है वह तरीका जिससे दयालुता अपना स्वयं का सुखद अंत लिखती है।